दिन के तकरीबन 11 बज चुके थे। मैं बाहर निकला तो बारिश के साथ बर्फबारी भी हो रही थी। मैं जल्दी से घर वापस आ गया। घर में इलेक्ट्रिशियन भाई काम कर रहे थे। उनके लिए खाने पीने और चाय का इंतज़ाम किया। इतनी देर में धूप भी निकल आई। अब्बा जान एलोवेरा निकाल रहे थे। अम्मा जान कुछ खा पका रहे थे। बेगम दुआ के लिए सूट सिलाई कर रही थी। मैंने ज़रा बच्चों के साथ क्रिकेट खेली। शॉट लगाई तो गेंद खेतों में चली गई। ढूंढते ढूंढते असर का टाइम हो गया। वुज़ू किया, मस्जिद साफ की, फिर नमाज अदा की।